एक पुराने घर की रसोई में एक बड़ा सा लंबा चूहा रहता था। उसी घर में एक मोटी, लंबी और सुंदर चूहिया भी रहती थी। चूहा रोज उसे दूर से निहारता, लेकिन कभी बोल नहीं पाया। एक दिन जब चूहिया फिसलकर गिर गई, चूहे ने झट से दौड़कर उसे संभाल लिया। दोनों की दोस्ती धीरे धीरे प्यार में बदल गई। अब दोनों साथ रहते हैं, मिलकर पनीर खाते हैं और घर के कोनों में डांस करते हैं। उनकी जोड़ी अब रसोई की सबसे प्यारी जोड़ी बन गई है।